हेलो फ्रेंड, आज को दिन जानेंगे रिंगटोन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप कोई रिंगटोन डाउनलोड करना चाहते हैं तो किस तरीके से करेंगे। तो रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना, कोई सा ब्राउज़र ओपन कर लेना। आपके फ़ोन में जो भी ब्राउज़र हो या आपके फ़ोन में जो गूगल होता है आप गूगल ओपन कर लीजिएगा। तो मेरे फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र, यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। अगर आपके फ़ोन में जो क्रोम ब्राउज़र है तो आप भी यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर सकते हैं। ऊपर आपको सर्च बार दिखेगा, सिंपली आपको सर्च बार पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको रिंगटोन जो है डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर जो टाइप करना है मोब कप। आपको इतना जो टाइप करके सर्च कर देना है मोब कप। जैसे आप मोब कप टाइप करके सर्च करेंगे, यहाँ पर आपको सामने जो फर्स्ट नंबर पर वेबसाइट देखने को मिलेगा। सिंपली आपको जो इसी के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पर नीचे लिखा है रिंगटोन, आपको सिंपली रिंगटोन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप रिंगटोन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो आपके सामने बहुत सारा रिंगटोन देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ से जो है कोई भी रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो आपको रिंगटोन देखने को मिल रहा है, ये सब जो अभी ट्रेंडिंग में है, ठीक है, वो अभी जो पॉपुलर रिंगटोन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो रिंगटोन आप यहाँ पर दो तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। जो पहला तरीका है, आप यहाँ पर आपको बहुत सारे रिंगटोन देखने को मिल जाएंगे, तो आप यहाँ से भी रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आपको रिंगटोन डाउनलोड करना है, ठीक है, उसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा। और उससे पहले आप चाहे तो यहाँ पर आप जो प्ले करके सुन सकते हैं, ठीक है। जो भी रिंगटोन आप उसको यहाँ से प्ले करके सुन सकते हैं। उसको अगर आपको डाउनलोड करना है तो नीचे लिखा डाउनलोड, सिंपली आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे आना है। जैसे आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने जो है 3 ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ये सेकंड वाला ऑप्शन दिख रहा है डाउनलोड MP3 फॉर एंड्रॉइड। आपको जो सेकंड वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ये जो रिंगटोन यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है। इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो सेकंड तरीका है, आप अगर आपको जो है कोई रिंगटोन सर्च करके डाउनलोड करना है तो यहाँ पर ऊपर आपको सर्च बार देखने को मिलेगा। सिंपली आपको सर्च बार पर क्लिक करना और जो भी आपको रिंगटोन डाउनलोड करना है उस रिंगटोन का नाम आपको यहाँ पर जो है टाइप करके सर्च करना है, ठीक है। जैसे आप नाम टाइप करके सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो है रिंगटोन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और आप चाहे तो यहाँ से इसको प्ले करके यहाँ से सुन सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर आपको डाउनलोड करना है तो आपको डाउनलोड का ऑप्शन देगा, सिंपली आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे है। जैसे नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको जो है दो सेकंड वाला ऑप्शन दिख रहा है डाउनलोड MP3 फॉर एंड्रॉइड। आपको जो इसी पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। डाउनलोड होने के बाद अगर आप जाएंगे फाइल मैनेजर में, अपने फ़ोन के फाइल मैनेजर में जाएंगे। फाइल मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पर आपको जो इंटरनल में जाना है, उसके बाद यहाँ पर आपको एक फाइल देखने को मिलेगा डाउनलोड के नाम से, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हो जो मैंने रिंगटोन डाउनलोड किया है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। इस तरीके से आप जो कोई भी रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे वीडियो के लिए नीचे आपको सब्सक्राइब बटन देगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड जो उसको मोबाइल का उस पर क्लिक करके ऑल पर तक नए वीडियो देख पाए सबसे पहले।